قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق أجمعين، باعث الأنبياء والمرسلين، والصلاة والسلام والتحية والإكرام على البشير النذير السراج المنير سيدنا ونبينا وشفيعنا إن شاء الله أبي القاسم محمد. اللهم صل عليه وعلى أهل بيته مظاهر جمالك وجلالك، واللعن على أعدائهم الشاكين فيهم المنحرفين عنهم أجمعين. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: علي خير البشر، من شك فيه كفر. صلوات على محمد وآل پیغمبر اکرم حضرت ختمی مرتبت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ حدیث مبارک جس کی تلاوت کی ہے، آج روز شہادت مولا امیر المؤمنین، قبل اس کے کچھ عرض کروں آپ تمام حضرات کی خدمت میں تعزیت اور تسلیت پیش کرتا ہوں اس دعا کے ساتھ کہ اللہ ہم سب کو عاشقان امیر المؤمنین میں قرار دے، اس لیے کہ جو کچھ ہے بنیاد دین عشق علی ہے، بنیاد مذہب محبت علی ہے. جس نبی کے صدقے میں کائنات خلق ہوئی، جس نبی کے لیے اللہ نے فرمایا لولا کا لما خلقت الافلاک، اگر آپ نہ ہوتے تو میں کچھ پیدا نہ کرتا، اس نبی سے جب اس لہجے میں بات ہو رہی ہے وَإِلَّمْ تَفْعَلْ فَمَا بَلَّغْتَ الرِّسَالَتَهُ، اگر آپ نے یہ کام انجام نہ دیا تو کوئی کام انجام نہیں دیا، تو اگر ولایت علی کا اعلان نہ کرنے پر نبوت اور رسالت نہ بچے تو اقرار ولایت علی کے بغیر ایمان کیا بچے گا، دین کیا بچے گا. اسلام پورے دین کی بنیاد، پورے دین کی اساس عشق علی ہے، محبت علی ہے. کیوں؟ اس لیے قرآن مجید نے ان کی محبت کو اجرت قرار دیا. ارشاد ہوا قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى، اے میرے حبیب آپ کہہ دیجئے میں تم سے رسالت کی اجرت کے سلسلے میں کوئی مطالبہ نہیں کرتا مگر یہ کہ میرے قرابت داروں سے محبت کرو، اور اگر قرابت داروں سے محبت نہیں کی گئی یعنی اجرت ادا نہیں کی گئی، یہی جہاں آپ بیٹھے ہیں فرض کیجئے ابھی اس میں کچھ کام کیا جائے اور کام کرنے کے بعد مزدور کی اجرت نہ دی جائے، کارپٹ بچھانے والے کا پیسہ ادا نہ کیا جائے، اس کے بعد یہاں آپ 2000 پاؤنڈ کی افطاری کیجئے، نماز کیجئے، جب تک اس مزدور کی اجرت ادا نہ کر دیں گے کسی نمازی کی نماز قبول ہوگی؟ کسی جو ہے وہ افطاری کرانے والے کی افطاری قبول ہوگی؟ جواب نہیں. کیوں؟ کہا اس لیے کہ جس کی جگہ بنائی ہوئی ہے جب تک آپ اس کی اجرت ادا نہیں کر دیں گے تب تک آپ یہاں نماز نہیں پڑھ سکتے ہیں. دین کی اجرت عشق اہل بیت ہے، دین کی اجرت محبت اہل بیت ہے، اور امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب وہ پہلی ذات ہے اہل بیت میں. جب تک ان کی اجرت ادا نہیں ہو جائے گی نہ ہماری نماز قبول ہے نہ ہمارا روزہ قبول ہے. یہی وجہ ہے کہ پیغمبر نے فرمایا یا علی حبک ایمان و بغضک کفر و نفاق، علی تمہاری محبت ایمان ہے، تمہاری دشمنی کفر ہے، تمہاری دشمنی نفاق ہے. علی خیر البشر من شک فیہ کفر، علی سے بہتر کوئی انسان نہیں ہے، جس نے علی کے بارے میں شک کیا وہ کافر ہے. پیغمبر اکرم تشریف، آپ پہچانیے فضیلت امیر المومنین، پیغمبر اکرم تشریف فرمائیں، کچھ اصحاب ہیں، روایت سے ایسا لگ رہا ہے کہ امیر المؤمنین سلام اللہ علیہ ادھر سے آ رہے ہیں، اصحاب کے درمیان رسول اللہ بیٹھے ہیں. پیغمبر نے ایک مرتبہ اشارہ کیا ولی ھذا ولی اللہ،
ये जो आदमी आ रहा है वली हादा वलीयुल्लाह, इसका दोस्त अल्लाह का दोस्त है। किसका दोस्त? अली का। वली हादा वलीयुल्लाह, इसका दोस्त अल्लाह का दोस्त है। बात यही नहीं खत्म हुई, दूसरा फिक्रा फरमाया हुआ अदुव हादा अदुवुल्लाह, इसका दुश्मन अल्लाह का दुश्मन है। यहां तक तो बात अपनी जगह दुरुस्त है, उसके बाद तो एक जुमला रुक जाए। इंसान को कायनात में दुनिया में किसी से अगर मोहब्बत है तो किससे है? अपनी औलाद, है ना। सब कुछ कुर्बान करने को तैयार है आदमी अपनी औलाद के लिए ना। पैगंबर फरमाते हैं औलाद भी काबिल मोहब्बत नहीं है अगर अली वाली नहीं है। कुरान मजीद कहता है وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه وبالوالدين احسانا, अपने माँ बाप के साथ अच्छा सलूक करो। देखो ये दोनों, इन दोनों में से कोई एक जब बूढ़े हो जाएं इनसे उफ न करना, इनको झिड़कना मत, इनसे नर्म लहजे में गुफ्तगु करना। माँ बाप का इतना मर्तबा है, लेकिन वही फिर पैगंबर फरमाते हैं कि माँ बाप भी उसी वक्त तक काबिल एहतराम है जब तक दुश्मन अली ना हो। इस हदीस के बाद वाला फकरा मैं सुनाने जा रहा हूं, क्या थी हदीस? वली हादा वलीयुल्लाह, इसका दोस्त अल्लाह का दोस्त है। व अदुव हादा अदुवुल्लाह, इसका दुश्मन अल्लाह का दुश्मन है। उसके बाद का फकरा अर्ज करूं, फरमाया वाले वली وَلَوْ أَنَّهُ قَاتِلُ أَبِيكَ, अजीब फिक्र है, वाले वली यहु وَلَوْ أَنَّهُ قَاتِلُ أَبِيكَ, इसके दोस्त से मोहब्बत करो, अली के चाहने वाले से मोहब्बत करो। وَلَوْ أَنَّهُ قَاتِلُ أَبِيكَ, चाहे तुम्हारे बाप का कातिल ही क्यों ना। क्या मतलब हुआ इसका? बाप का कातिल मोहब्बत करे? जवाब सीधा है, कत्ल की सजा देना तुम्हारे हाथ में है कि अल्लाह के? अल्लाह के। तो कत्ल उसने किया है, अल्लाह जहन्नम में उसको डालेगा ना, अल्लाह उसको सजा देगा। तुम्हारा काम है अली को बुनियाद बना के मोहब्बत करना, तुम अपना काम करो, अल्लाह अपना काम करेगा। सलावात बर मोहम्मद वाले वलीयहु वलौ अन्नहु कातिलु अबीक। उसके बाद का फकरा वादे अदुव, जो मैंने कहा ना औलाद भी काबिल मोहब्बत नहीं है अगर आशिक अली नहीं है। आदे अदुव वलौ अन्नहु अबूक व वलदुक, अपने दुश्मन अली से दुश्मनी करो, दुश्मन रखो। वलौ अन्नहु अबूक व वलदुक, चाहे तुम्हारा बाप हो चाहे तुम्हारी औलाद हो, औलाद भी काबिल मोहब्बत नहीं है अगर दुश्मन अली है। बाप भी काबिल मोहब्बत नहीं है अगर दुश्मन अली है। क्यों? अर्ज किया कि बुनियाद पूरे दीन के इश्क अली है। बगैर विलायत अली के ऐलान के जब नबूवत नहीं बच सकती तो हमारा आपका दीन और ईमान क्या बचेगा? मगर वो अली जिसकी आज शहादत की तारीख है, जिसके गम में आप यहाँ तशरीफ फरमाए, पता है उस अली के साथ क्या क्या मुसीबतें पड़ी हैं, कैसे कैसे उस अमीरुल मोमिनीन अल्लाह के खिलाफ साजिशें की गई हैं, जिसको कहिए आप, कहा जा सकता है बाद बुजुर्गों के बकौल के ये अली अली नहीं है, ये अल्लाह का जीता जागता एक मोजजा है जिसका नाम अली है। पैगंबर इस्लाम का मोजजा है अमीरुल मोमिनीन जिनका नाम अली है। उस अली के खिलाफ जानते हैं क्या क्या हुआ? अली के लिए अल्लाह वाकई क्या दीन कह रहा है, क्या कुरान कह रहा है, क्या रसूलुल्लाह कह रहे हैं, क्या दुश्मनान ने अली ने साजिश की। खैबर में पैगंबर ने क्या फरमाया था? कल मैं उसको अलम दूंगा। वो पूरी बातें अपनी जगह, एक जुमला आखिर का, युहिब्बुल्लाह व रसूल व युहिब्बुहुल्लाहु व रसूल, कल मैं उसको अलम दूंगा जो अल्लाह और रसूल को दोस्त रखता होगा, मगर एक तरफा नहीं। व युहिब्बुहुल्लाहु व रसूल, अल्लाह और रसूल भी उसको दोस्त रखते होंगे, है ना। पैगंबर ने फरमाया मैं उसको अलम दूंगा जो अल्लाह और रसूल को दोस्त रखता, अल्लाह और रसूल उसको दोस्त रखते हैं। और यहाँ क्या उड़ाया गया अमीरुल मोमिनीन के लिए? पता है कि अली माअज़ अल्लाह दुश्मन रसूल थे,
अजीब है, ये मामूली चीज है कि अली अलैयाज़ु बिल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह खाकम बदहन दुश्मन रसूल थे। अली पैग दीन को मिटाना चाहते थे। जिस अली ने अपने गले में रस्सी का फंदा सिर्फ इस बुनियाद पर डाल लिया कि सिर्फ दीन बचा रहे किसी शक्ल से, उस अली के ये लिए उड़ाया गया कि अली के इसी बुनियाद पर, इसी बुनियाद पर जिन्होंने वाकईन अमीरुल मोमिनीन को पढ़ा है। जैसा कि मैंने कल भी अर्ज किया कि जार जुर्दाक से जब लोगों ने पूछा कि तूने अली के मुतालिक किताब क्यों लिखी, तो उस इंसान ने क्या कहा, गैर मुस्लिम होते हुए, मैं पेशे से वकील हूँ, मैंने कानून में डॉक्टरेट किया है, मेरा मुकद्दस पेशा इस बात का तकाजा करता है कि मैं मजलूम की हिमायत में खड़ा हो जाऊं, मैंने पूरी बशरियत का मुतालिया किया है, मेरी निगाह में अली से ज्यादा कोई मजलूम नहीं गुजरा है, इसलिए मैंने अली के मुतालिक कलम उठाया। हमारे उलमा में आज के जमाने में मरहूम अल्लामा अमीनी रहमतुल्लाह अलैह, जिस इंसान ने 11 जिल्दें किताब लिखी हैं अमीरुल मोमिनीन के सिलसिले में, नाम है अलगदीर, पता है अलगदीर, दो चीजें इनकी तरफ से हैं, एक तो अलगदीर के मुकदमे में लिखी है, एक वो है जो लिखा नहीं है, इन्होंने बयान किया है अपने शागिर्दों से, उन्होंने अपने शागिर्दों से, उन्होंने अपने शागिर्दों से, वहां से होते होते बात हम तक पहुंची। क्या 11 और कितनी मेहनत से पता लिखा इस इंसान ने किताब अलगदीर, कितनी मशक्कत से पता है लिखा है जनाब अल्लामा अमीनी, जहां खबर मिल गई दुनिया के किसी कोने में अल्लामा अमीनी को कि फला जगह जो है लाइब्रेरी है, फला मुल्क में किताब है, वहां का सफर किया, हिंदुस्तान का सफर किया, लखनऊ गए, वहां से जब पलट के आए लोगों ने पूछा लखनऊ का मौसम कैसा है, फरमाया मुझे नहीं मालूम, अरे आपने लखनऊ देखा ही नहीं, कहा मैं जिस काम से गया था वहां नासिरिया लाइब्रेरी में रहता था, मरहूम नासिर हुसैन साहब का नौकर मुझको लाके खाना देता था, मैं अपना काम करता था, काम खत्म हुआ चला आया। सारी दुनिया का चक्कर लगाने के बाद 11 जिल्दों में किताब लिखी इस बंदे खुदा ने बेनाम अलगदीर, पता है अलगदीर के मुकदमे में क्या लिखा है इन्होंने, हम क्या जाने मौला मेरा क्या है, हम क्या जाने अली के साथ क्या हुआ, हम क्या जाने अली कितने मजलूम हैं, अस्सलाम अलैका या अव्वल मजलूम इन गुसब हक्को, सलाम उस अली पर कायनात के पहले मजलूम पर जिसका हक छीना गया। जानते हैं क्या लिखा उन्होंने मुकदमे में, फरमाते हैं काश बादे वफात अली अल्लाह ने पैदा किया होता, कयामत तक की जिंदगी दी होती, शबो रोज नींद और भूख का एहसास सल्ब कर लिया होता, मेरा काम कुछ न होता सिवाय इसके कि कब्र अली पर बैठ के गिरिया करता। अब मुझे पता चला है अली क्या थे और अली के साथ क्या किया गया। मैंने कहा ना कल भी अर्ज किया था मैंने कि जय गए हैं अमीरुल मोमिनीन कूफे के बाहर, एक कुआं इतना जिस्म अपना उस कुएं में डाल करके अमीरुल मोमिनीन ने फरियाद किया, हाँ होना इल्मन जम्मा, यहाँ इल्म ठाटे मार रहा है, कोई इल्म हासिल करने वाला नहीं है, कैसी कैसी जो है साजिशें की गई हैं, सिहाय सित्ता में है, अल्लाह इमाम नसाई नाम सुना है ना, सुनन नसाई सिहाय सित्ता में है, इमाम नसाई ने अलग से पूरी किताब लिख दी है मौला के सिलसिले में खसाइस अमीरुल मोमिनीन सलामुल्लाह अलैह सलावात दर मुहम्मद व आलिह, पूरी किताब इमाम नसाई ने, इमाम नसाई सिहाय सित्ता में से है, इमाम नसाई ने सुनन नसाई के अलावा अलग से अमीरुल मोमिनीन सलामुल्लाह अलैह पर पूरी किताब लिख दी है बिना में खसाइस अमीरुल मोमिनीन, क्यों लिखी पता है, इसके पीछे राज क्या है, इसके पीछे साजिश क्या है, इसके पीछे वजह क्या है, इमाम नसाई ने क्यों किताब लिखी मौला के सिलसिले में, पढ़े लिखे आलिम, और बाज बुजुर्गों का फरमाना यहां तक कि शायद यही किताब लिखने की वजह से फजाइल अली बयान करने की वजह से इनका कत्ल भी हुआ। शाम पहुंचे इमाम नसाई, शाम पहुंचे, शाम में देखा कि जिधर है उधर अली के खिलाफ गुफ्तगु हो रही है, मेंबरों से अमीरुल मोमिनीन को बुरा भला कहा जा रहा है, ये बच्चे जो यहाँ के रहने वाले हैं मरकज के सुबह को जो मजलिस करते हैं उसमें सुबह मैंने आज ये नकल की थी रिवायत सुबह की मजलिस में नमाज के बाद कि इस हद तक शामियों को पहुंचा दिया गया था कि जैसे हम आप नमाज के बाद तस्बीह पढ़ते हैं ना,
वैसे ही शामी नमाज के बाद अमीरुल मोमिनीन सलामुल्लाह अलैह अब वो लफ्ज़ लान नहीं कहना चाहता, अमीरुल मोमिनीन सलामुल्लाह अलैह को बुरा भला कहते थे। एक शामी कहीं सफर पे था, नमाज के बाद भूल गया, वापस आया उसी जगह पर मुसल्ले पर बैठ करके उसने अली मीरुल मोमिनीन सलामुल्लाह अलैह पर लान पड़ी है। चूंकि इतना बड़ा गुनाह मुझसे हो गया कि मैंने काम छोड़ दिया, उसने कफारे के तौर पर एक मस्जिद वहां बनवाई। ये हाल है शाम का। इमाम नसाई जब वहां पहुंचे देखा शाम का ये हाल है, मस्जिद जामे में बैठ गए और बैठ करके फजाइल अली बयान करना शुरू कर दिया। किसने? इमाम नसाई ने मस्जिद में बैठ के फजाइल अली बयान करना शुरू कर दिया। खबर पहुंची हुकूमत, 70 साल तक मेंबरों से हंगामा हुआ है ना, खबर पहुंची उस दौर के हुकूमत तक, ये क्या कर रहे हैं आप, अली के फजाइल क्यों बयान कर रहे हैं आप यहाँ आकर के? उनका मैं अली के फजाइल नहीं बयान कर रहा, मैं हदीसे पैगंबर बयान कर रहा हूँ, मैं काला रसूलुल्लाह बयान कर रहा हूँ, अली के फजाइल नहीं बयान कर रहा हूँ। अच्छा, चूंकि एक शख्सियत थी आसानी से हाथ भी नहीं डाला जा सकता था, सिपाही चले गए। थोड़ी देर में फिर वापस आकर ठीक है आप फजाइल बयान कीजिए, आप हदीसें बयान कीजिए। अली के सिलसिले में जो हदीसें बयान कर रहे हैं तो यहाँ वालों के सिलसिले में भी कुछ हदीसें बयान कीजिए, बनी उमैया के सिलसिले में भी कुछ हदीसें बयान कीजिए। इमाम नसाई ने फरमाया मैं हदीस गढ़ने वाला नहीं, मैं वाज़ेह हदीस नहीं हूँ, इनके बारे में रसूलुल्लाह से कुछ मिला हो तब ना मैं नकल करूं, मैं कहां से नकल करूं, मैं कोई हदीस करने वाला हूं। कहा तो अगर आप ये नहीं कर सकते हैं तो आप ये भी नहीं कर सकते कि अली के सिलसिले में आप अहादीस बयान करें, अली के सिलसिले में आप फजाइल बयान करें। उनका ठीक ये बात सबब हुई है कि फिर इमाम नसाई ने पूरी किताब लिख डाली बिनाम खसाइस अमीरुल मोमिनीन, और बाज़ ये कहते हैं कि इसी जुर्म में उनको कत्ल कर दिया गया, इश्क अहले बैत के जुर्म, मोहब्बत अहले बैत के जुर्म में इमाम नसाई का मर्डर हो गया, इमाम नसाई का कत्ल हो गया। इस तरीके से पूरा एक दौर गुजरा है कि जहां अमीरुल मोमिनीन सलामुल्लाह अलैह के खिलाफ इतनी साजिश हुई, इतनी साजिश हुई कि हाकिम वक्त है, खलीफे वक्त है, वो चाहता है कि इस बिदअत को हम खत्म करें कि जो मिंबरों से अली को बुरा भला कहा जा रहा है, उसके लिए भी ये काम आसान नहीं है। सलावत दर मोहम्मद वा अहमद, सुनिए वो इंसान जिसके दिल में वाकई इश्क अली है, मोहब्बत अली है, वो हाकिम है, वो खलीफा है, वो नहीं चाहता कि अली को मेंबरों से बुरा भला कहा जाए, लेकिन माहौल इतना खराब किया जा चुका है कि वो डायरेक्ट उसकी हिम्मत नहीं पड़ी कि वो कहेगा खबरदार आज से कोई अली से को मेंबरों से बुरा नहीं कहेगा। कौन किसके जमाने में ये बिदअत बंद हुई? उमर इब्ने अब्दुल अजीज। उमर इब्ने अब्दुल अजीज ने एक यहूदी को तैयार किया, प्लानिंग सेटिंग कि जब मेरा दरबार सजा हो तब तुम आकर के मेरी बेटी का रिश्ता मांगना। ये प्लानिंग की उसने, यानी डायरेक्ट उसकी हिम्मत नहीं है कि लोगों के सामने खलीफा होने इस हालात तक पहुंचा दिया गया है समाज को और मुआशरे को। तुम आके पब्लिक के सामने जब दरबार हो तो मेरी बेटी का रिश्ता मांगना, सेटिंग हो गई, दरबार सज गया। वो यहूदी बहरहाल नॉन मुस्लिम, मसीही था, यहूदी था, शायद यहूदी आके उसने जो है वो लोगों से कहा, लोगों के सामने उमर इब्ने अब्दुल अजीज से कहा साहब मैं आपकी बेटी से रिश्ता चाहता हूँ। उन्होंने कहा भाई मैं इसको कोई वो नहीं, लेकिन ये उलमा बैठे हैं, पहले इनसे हम फतवा ले लें कि आया जो है वो एक खलीफा की बेटी, एक मुसलमान की बेटी नॉन मुस्लिम को दी जा सकती है नहीं दी जा सकती, पहले हम मशवरा कर लें, क्या फरमाते हैं आप लोग? तो जितने बैठे कहा नहीं साहब नहीं हो सकता, नहीं साहब जायज नहीं है, नहीं साहब हराम है, गलत बात है, हम कैसे जो है वह मुसलमान बेटी को एक यहूदी को दे सकते हैं? कहा नहीं दे सकते, मगर रसूलुल्लाह ने तो दिया है, एक गैर मुस्लिम को रसूलुल्लाह ने अपनी बेटी की शादी तो की। कहा किससे? अली। क्या अली दामाद पैगंबर नहीं है? कहा तो अली से पैगंबर ने अपनी बेटी की शादी की कि नहीं की? तो लोगों ने कहा तो साहब अली कहाँ, अली जो है वो गैर मुस्लिम कहाँ से हो गए, अली ना मुसलमान कहाँ से हो गए? कहा तो अली मुसलमान है। उमर इब्ने अब्दुल अजीज ने कहा अली मुसलमान है।
हाँ साहब अली मुसलमान है, अली दामादे पैगंबर है, अली खलीफे राशिद है, कैसी बात करते हैं आप? का तो फिर अली को मिंबरों से बुरा क्यों कहते हो? सलावात बर मोहम्मद कर रहे हैं। अली मुसलमान है, अली दामादे पैगंबर है, फिर क्यों मिंबरों से? तब उसने जो है कहा खबरदार आज के बाद से अगर मिंबरों से अली अलैहिस्सलाम, हमारे दिल से दुआ निकलती है हमारे बुनियादुल अजीज के लिए कि इतना ही सही, कम से कम उसने अहले बैत हमारी किसी से दुश्मनी नहीं। खुदा शाहिद है हम शिया लोग किसी के दुश्मन नहीं है, हम शिया किसी के मुखालिफ नहीं है, हम सब के आशिक हैं, सब के मुहिब हैं। शर्त यह है कि अहले बैत के लिए वो इंसान ठीक हो। शर्त यह है कि इसलिए कि अमीर उल मोमिनीन कितना वाकई नुकसान हुआ है दीन का। पैगंबर की वो मशहूर हदीस है ना, अना मदीनतुल इल्म व अलीयुन बाबुहा, मैं शहर इल्म व अली उसका दरवाजा। आते अली से इल्म लेते, आते अली से सीखते, अली फरियाद कर रहे हैं कि सलूनी सलूनी कबल अन तफ़क़दूनी, पूछो मुझसे पूछो कबल इसके कि मैं तुम्हारे दरमियान न रह जाऊं। और पूछा भी क्या जाता है, ये इससे ज्यादा और मजलूमियत मेरे मौला की क्या हो सकती है? पूछा भी क्या जाता है कि अली मेरे सल में बाल कितने? यही वो वजूहात थी कि जिससे इतना दिल दुखा है मेरे मौला का, इतना दिल दुखा है मेरे मौला का कि आप पढ़िए नहजुल बलागा में अमीरुल मोमिनीन ने 18 रमजान को 19वीं की शब अपनी मौत की तमन्ना की, अपनी मौत के लिए मौला ने दुआ किया। कहां अर्ज कर चुका कि जब शबे 19 जनाब उम्मुल कुलसूम के यहां थे, फरमाते हैं बेटी हल्की सी ऊंघ आ गई, आंख खुली, फरमाया बेटा मैंने अभी तुम्हारे बाबा नाना को ख्वाब में देखा, आज जो कुछ मुझ पर गुजरी थी मैंने सब तुम्हारे नाना से बयान कर दिया। और पैगंबर ने मुझसे कहा या अली उदउ अलैहिम, अली इनके लिए बददुआ कर दो। और मैंने भी आज अल्लाह से कह दिया परवरदिगारा मुझको इनसे बेहतर दे दे। इसका क्या मतलब हुआ इनसे बेहतर दे दे? यानी सीधी सी बात है कि या अल्लाह मुझको अपनी बारगाह में बुला ले। वो अली जो इतना करीम है, क्या अली को पता नहीं था कि इब्ने मुलजिम मेरा कातिल है? सुना दो, याद आ रही है, सुन ली। अल्लाह खाने खुदा मक्के मुअज्जमा में प्लानिंग हुई बैठ के कुछ लोगों की कि अली को शबे कद्र में कत्ल करना है। इब्ने मुलजिम आ गया कहां? कूफे, नाशनास, अननोन आदमी, किसी को नहीं जानता। सुना है ना अली रातों को रोटियां अपने हाथ से तकसीम करते थे, आया किसी को नहीं जानता। जा करके एक फकीर उसके पास बैठ गया, कहता भाई मैं कूफे में नया आया हूं, आज रात मुझको अपने पास रख लो, कल मैं अपना इंतजाम कर लूं। उसने कहा कि यार ये हम तो खुद ही फकीर है, एक रोटी मिलती है। अच्छा चलो आओ, आ गए हो तो आधी हम खाएंगे आधी तुम खाना। ये उस फकीर के यहाँ मेहमान रुक गया, रोज की तरह से मेरा मौला रोटियां बांटता हुआ चला। इब्ने मुलजिम ने जैसे ही आते हुए देखा अमीरुल मोमिनीन को, अपने को छुपा लिया। इमाम अलैहिस्सलाम उस फकीर के पास जब पहुंचे जिसके यहाँ ये मेहमान था, रोज एक रोटी देते थे, आज मौला ने दो रोटी थी। हाँ पहचाना अपने अली क्या है, रोज एक रोटी देते थे, आज अली ने दो अता की। फकीर कहता क्यों या अली, रोज एक मिलती थी आज दो क्यों? कहा इसलिए कि आज तेरे पास मेहमान ठहरा हुआ है। जिस अली को यह पता है कि तेरे पास मेहमान है, उसको यह नहीं पता है कि यह मेहमान किस नीयत से आया है, किस गरज से आया है, किस मकसद से आया है। खुद इब्ने मुलजिम सामने आया है अपना वजीफा लेने के लिए अमीरुल मोमिनीन के सामने। पैसा देने के बाद अमीरुल मोमिनीन ने फरमाया उरीद हयातहु व युरीद कत्ली, मैं इसकी जिंदगी चाहता हूं, यह मेरी मौत चाहता है। कुछ ऐसा मामला था कि असहाब समझ गए कि मौला क्या मतलब, फिर इसको हम क्यों जिंदा रहने दें? क्यों, किस बुनियाद पर? अभी तो इसने कोई जुर्म नहीं किया है, बगैर जुर्म की सजा किस बात की? अल्लाहु अकबर।
इतना सब जानते हुए भी जब आए हैं सुबह मस्जिद में मौलाए कायनात और इस इंसान को औंधा पड़ा हुआ देखा है तब भी हादी है अली ना इन कुरान कहता इन्नमा अंत मुनज़िर वलकुल कौमिन हाद हर कौम के लिए हादी है। इस आयत में हादी से मुराद अली है, अली हादी है। उस इब्ने मुलजिम जो कत्ल की नीयत से लेटा है उसको भी जगाया, उठ नमाज का वक्त होने जा रहा है, ऐसे मत सोया कर, ये शैतान का सोना है। अल्लाह अकबर। बाज रिवायतों में है नमाज सो, बाज रिवायतों में नहीं, अभी नमाज जमात नहीं हुई थी, अली नाफिला पढ़ रहे थे। नाफिले सुबह की पहली रकत का पहला सजदा था कि इस मलहून ने अमीरुल मोमिनीन के सर अक़दस पे जो ज़र्ब लगाई, जिब्रील की आवाज गूंजी, वल्लाह लक़द तहद्दमत अरकानुल हुदा, कद क़त्ल वसीयुल मुस्तफा, कद क़त्ल अलीयुल मुर्तदा। खुदा की कसम हिदायत का मनारा मुनहदिम हो गया, वसीय मुस्तफ़ा कत्ल कर दिए गए, अली मुर्तज़ा शहीद कर दिए गए। जैसे ही इमाम हसन अलैहिस्सलाम पर नज़र पड़ी मौला की, फरमाया बेटा हसन नमाज पढ़ा दो। नमाज हुई, नमाज के बाद अब लोगों ने चाहा कि अमीरुल मोमिनीन सलामुल्लाह अलैह को लेकर के घर की तरफ आए कि अब रिवायत कहती है कि जैसे ही लोगों ने पकड़ के उठाना चाहा, इतना जहर असर कर चुका है मौला के जिसमें कि पैर जमीन पर पड़ता नहीं है। ये भी जगह, ये भी मरकज, मरकज अमीरुल मोमिनीन है, ये भी जगह मरकज अमीरुल मोमिनीन, मरकज अहले बैत है। कुछ अखराजात एक्स्ट्रा आ गए हैं, कुछ अखराजात अचानक आ गए हैं, फ्लड की वजह से काफ़ी कुछ तब्दील करना है, ज़रूरत बढ़ गई है। कई रोज से ये लड़के हैं जो बेचारे आपकी बारगाह में हाथ फैलाते हैं बिना में अहले बैत, इनको ज़रूरत नहीं है जो चादर लेके आपके सामने पाए, बिना में अमीरुल मोमिनीन, बिना में अहले बैत। आज रोज़ शहादत मौलाए कायनात जो आपसे हो सके इस मरकज़ की मरम्मत के लिए आप उसमें सलावात पढ़ते रहिए, डालते रहिए, ताकि दो जुमले मसाइब के ख़त्म हो। अमीरुल मोमिनीन सलामुल्लाह अलैह को घर लाया गया। आलम यह है कि अब तबीब ने मायूसी का इजहार कर दिया है, मगर मेरा मौला कितना करीम, खाने में क्या दिया जाए, कहा गया दूध। जैसे ही इमाम की बारगाह में शरबत लाया गया, मौलाए कायनात कातिल है, मौलाए कायनात ने फरमाया नहीं, पहले कातिल को यह शरबत दे दो। अल्लाह अकबर। असबग इब्ने नुबाता कहते हैं कि मैं इमाम की बारगाह में पहुंचा, देखा इमाम के चेहरे के ऊपर जर्द कपड़े की पट्टी बंधी है, मगर इस कदर जहर असर कर चुका है कि मेरे लिए ये तय करना मुश्किल हो रहा था कि कपड़े का रंग ज्यादा जर्द है या इमाम के चेहरे का रंग ज्यादा जर्द है। इमाम को गश आता है, फिर होश में आते हैं, फिर वसीयत करते हैं कि एक मरतबा इमाम ने फरमाया सलूनी कबल अन तफ़क़िदूनी, पूछो जब तक मैं जिंदा हूँ मुझसे पूछ लो, कबल इसके कि मैं तुम्हारे दरमियान न रहूँ। उसके बाद एक जुमला फरमाया वला के खफ़िफ़ु सुआलकुम लिमुसीबत इमामकुम, लेकिन अपने सवालात हल्के रखो, अपने सवालात छोटे रखो, इसलिए कि देख रहे हो तुम्हारे इमाम का क्या आलम है। अल्लाह अकबर। इमाम को गुस्ल दिया गया, अल्लाह अकबर। इमाम को कफन पहनाया गया, जनाजा तैयार हो गया। इमाम की खुद की वसीयत थी कि कहाँ दफन किया जाए, गरी में मेरी कब्र मौजूद है कि जिसको नूह पैगंबर ने मेरे लिए तैयार किया है। अल्लाह अकबर। पीछे से दो लोग उठाएंगे, आगे का जनाजा खुद उठता जाएगा। अल्लाह अकबर। ये लोग लेके चले हैं, आए हैं वहां, जैसे ही पत्थर हटाया कब्र तैयार मिली, चाहते हैं जनाजे को लेके चले। एक मरतबा दो हाथ पैगंबर के हाथों की शबी बरामद हुई, लाओ अली को मेरे हवा
हवाले कर दो। अल्लाह अकबर, अली को दफन करके हसन और हुसैन जैसे ही वापस चले, किसी के बाप का अगर इंतकाल हो जाए, दरवाजे पर उसके फकीर आ जाए, आप बोले या ना बोले दोस्त आपका कहेगा, हे भाई जाओ यार, इसके बाप का इंतकाल हुआ, फिर किसी दिन आ जाना होता है ना। वहां किसी फकीर ने पुकारा नहीं था, किसी फकीर ने बुलाया नहीं था। इमाम हसन हुसैन अपने बाप को दफन करके पलट रहे कि खंडर से, खराबे से किसी से सिसकने की आवाज महसूस की। इमाम दोनों हमारे उस खराबे में गए, देखा एक अंधा है, बिलक रहा है, तड़प रहा है। क्या बात है, क्यों इतना बेचैन हो, क्यों इतना बिलक रहे हो? मेरा कोई नहीं है इस कायनात में, मेरा कोई खबर लेने वाला नहीं है। एक अल्लाह का बंदा था जो आता था रात को, या अली या अली या अली। अल्लाह अली क्या थे और इस दुनिया ने मेरे मौला के साथ क्या किया है। एक बंदा खुदा आता था, मेरा सर अपने जानुओं पे रखता था, अपने हाथ से लुकमे तोड़ता था, अपने हाथ से मुझको खिलाता था। आज 3 दिन हो गया है, नहीं मालूम क्या वजह है कि वो मेरा मेहरबान नहीं आया, वो मेरा मेहरबान नहीं आया। इमाम हसन ने पूछा, क्यों तुमने कभी उससे नाम नहीं पूछा, वो कौन था? कहा, भला ये कैसे मुमकिन है कि जो कोई नेकी एहसान करे उससे ना पूछूं? मैंने 12 पूछा। कहा, तो क्या नाम बताया? कहा, कभी नाम नहीं बताया। दूसरों के साथ नेकी इस तरह होती, तूने कभी नाम नहीं पूछा? कहा, पूछा। कहा, फिर कहा, कभी उसने नाम नहीं बताया। जब मैं पूछता था कि भाई तुम कौन हो जो इस तरह से इस अंधे की मदद कर रहे हो जिसके कोई आगे पीछे नहीं है, तो वो बस एक जुमला कहता था, क्या करोगे नाम पूछ करके। फकीरन जालसा फकीरन, मिस्कीनन जालसा मिस्कीनन। अरे एक फकीर है जो दूसरे फकीर के पास बैठा, एक मिस्कीन है जो दूसरे मिस्कीन के पास बैठा है। अल्लाह अकबर। मगर एक अलामत है, क्या? का जब वो बैठ के यहाँ इबादत करता था, तस्बीह और तहलील करता था, तो दरो दीवार से सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह की आवाज आती। मैं इतना सुनना था, इमाम हसन ने कहा, भाई वो कोई और नहीं, हमारे बाप अली इब्न अबी तालिब थे, हम उनको दफन करके आ रहे हैं। कारे मैंने अपना सर अली के जानुओं पे रखा, ए शहजादा तुमको तुम्हारे बाप का वास्ता, अली का वास्ता, मुझको मेरे मौला की कब्र तक पहुंचा दो। लेकर के ये लोग आए, जैसे ही एहसास हुआ कब्र मौला, या अली कह के अपने आप को गिरा दिया कब्र अमीरुल मोमिनीन पर। कहते हैं एक चीख मारी के उसी चीख में उस मोमिन की रूह निकल गई। या अल्लाह हमारी इस अजा को कबूल फरमा, मजीद अजा अहले बैत की तौफीक करामत फरमा। उसी अली का ताबूत आ रहा है, उठो ज़ैनब को उनके बाप का पुरसा दो, उठो इमाम हुसैन को उनके वालिद का पुरसा दो।